ये भक्तों, आज सुनते हैं धनतेरस 2024 डेट 29 या 30 अक्टूबर कब है धनतेरस, जाने धनवंतरी पूजन का शुभ मुहूर्त। तो एक बार बोलिए प्रेम से लक्ष्मी माता की जय, कुबेर भगवान की जय, सर्व देवी देवताओं की जय। दीपों का महापर्व दीपावली आने में अब कुछ ही दिन बाकी है। लोग महीने भर पहले से इस पर्व की तैयारियां शुरू कर देते हैं। पांच दिवसीय इस त्योहार की शुरुआत धनतेरस से होती है। हर साल धनतेरस का त्योहार कार्तिक महीने की कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि को मनाया जाता है। इस दिन भगवान धनवंतरी और माता लक्ष्मी के साथ धन के देवता कुबेर की पूजा अर्चना की जाती है। माना जाता है कि इस दिन भगवान धनवंतरी की पूजा करने से जातक को आरोग्य की प्राप्ति होती है और माता लक्ष्मी और कुबेर जी की पूजा करने से धन लाभ होता है। धनतेरस के दिन सोना चांदी और बर्तन खरीदना शुभ माना जाता है। हालांकि इस बार धनतेरस मनाने की तारीख को लेकर लोगों में काफी दुविधा है। ऐसे में आइए जानते हैं कि आखिर धनतेरस का सही डेट क्या है, किस मुहूर्त में भगवान धनवंतरी की पूजा की जाएगी। साथ ही जानेंगे कि धनतेरस के दिन खरीदारी का शुभ समय क्या है। धनतेरस 2024 की तिथि पंचांग के अनुसार इस साल कार्तिक त्रयोदशी तिथि की शुरुआत 29 अक्टूबर मंगलवार को सुबह 10:32 पर होगी और इसका समापन 30 अक्टूबर को दोपहर 1:15 पर होगा। ऐसे में उदया तिथि के अनुसार 29 अक्टूबर 2024 को धनतेरस का त्योहार मनाया जाता है। धनतेरस पर खरीदे ये चीज धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इस दिन घर में झाड़ू लाना बहुत शुभ माना जाता है। हिंदू धर्म में झाड़ू को माता लक्ष्मी का प्रतीक माना जाता है। माना जाता है कि धनतेरस पर झाड़ू खरीदने से घर में बरकत होती है और सभी तरह की आर्थिक परेशानियां से छुटकारा मिल जाता है। धनतेरस के शुभ अवसर पर बर्तन और सोने चांदी की खरीदारी भी शुभता लाती है। साथ ही इस दिन वाहन जमीन जायदाद का भी सौदा कर सकते हैं। धनवंतरी पूजा का शुभ मुहूर्त धनतेरस पूजा विधि। धनतेरस के दिन शुभ मुहूर्त में धनवंतरी देव और माता लक्ष्मी के साथ ही कुबेर देवता की तस्वीर या मूर्तियों की स्थापना करें। इसके बाद कुबेर देव और धनवंतरी देव की पूजा करें। इसके बाद घी का दिया जलाएं और शाम में घर के मुख्य द्वार पर दीपक जलाएं। इस दिन धनवंतरी देव को पीला मिठाई का भोग लगाएं और मंत्र का जाप करके आरती करें। तो एक बार बोलिए प्रेम से लक्ष्मी माता की जय, कुबेर भगवान की जय।